जाएगा रोड में आलू वाला पराठा। आलू वाले पराठे के लिए ज़रूरत है मैश किए हुए आलू, हरी मिर्चें और प्याज, चॉप किया हुआ प्याज। इसमें अब हम आलू मैश किए आलू में हम डालेंगे थोड़ा सा हरी मिर्चें और प्याज, चॉप किया हुआ प्याज, थोड़ा सा साबुत धनिया, हस्बे ज़रूरत नमक और सूख मिर्चें। ये सब आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालेंगे। इसको मैश करना अच्छी तरीके से। हमने लिए हैं आटे के पेड़े, छोटे छोटे से कर लिए हैं। पेड़ों को किया, बेल दिया। अब हम इसकी फिलिंग करेंगे आलूओं से, मैश किए आलू। हमने आलूओं की फिलिंग कर दी, हो गई है। इसको हम बेल लेंगे। तो वह हमारा गर्म हो गया। ऑयल डाल हल्का सा ऑयल डालेंगे। एक साइड जब पक जाएगी तो इसको पलट देंगे। हमारा एक साइड से पक चले, गोल्डन ज़रा ब्राउन होने दें। इसको हम हल्का सा साइडों से फोड़ देंगे पराठे को, ताकि इसका धुआं जो स्टीम सी है वो बाहर निकल जाए और फिर इसके साथ ये क्रिस्पी हो जाएगा। देखिए सब गोल्डन ब्राउन हमारा पराठा होगा, पराठे की शेप आएगी। कभी हमारा क्रिस्पी होना शुरू हो गया। इसको इस किनारों से हम थोड़ा सा खोल देंगे ताकि इसकी स्टीम सी जो है वो बाहर निकल जाए वहाँ से। इससे हमारे पराठे क्रिस्पी हो जाएंगे। ये अब हमारा पराठा पक गया। इसको हम प्लेट में निकाल देंगे। ये हमारा पराठा, आलू वाला पराठा रेडी है और ये बड़ा क्रिस्पी और मज़े का पराठा पक गया है। हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा।